जहां पानी घर तक आ गया, वहां मदद भी घर तक पहुंचनी चाहिए। इस बार जो बाढ़ आया है, ये बाढ़ पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था। हम लोगों के लिए बहुत डिफिकल्ट है। असम अकेला नहीं है। अनंत अंबानी की लीडरशिप में वंतारा जमीन पर साथ खड़ा है। मुश्किल बड़ी है, लेकिन मदद का हौसला उससे भी बड़ा है।